आखिरी बार असली जुगनू कब देखा था? शायद बचपन में। कभी सोचा है अब वो गायब क्यों हो गए? साइंस कहता है जुगनू दुनिया के सबसे एफिशिएंट बल्ब्स हैं। ये 100% एनर्जी को लाइट बनाते हैं, जीरो हीट। हमारे बेस्ट एलईडी बल्ब्स भी इनके सामने फेल हैं। लेकिन इनकी ये पावर ही इनकी दुश्मन बन गई। जुगनू ये लाइट अपने पार्टनर को ढूंढने के लिए जलाते हैं, पर हमारे शहरों की तेज लाइट्स ने उन्हें अंधा कर दिया है। वो इतनी रोशनी में अपने साथी का सिग्नल देख ही नहीं पाते। नतीजा, वो अकेले ढूंढते रहते हैं और बिना फैमिली बढ़ाए मर जाते हैं। हमने अपनी सड़क चमकाने के लिए नेचर की सबसे खूबसूरत रोशनी हमेशा के लिए बुझा दी। शायद अगली जनरेशन जुगनू सिर्फ कार्टून्स में ही देख पाएगी। हम शायद इन्हें वापस ना ला पाएं, पर इनकी कहानी जिंदा रख सकते हैं। ऐसे अनोखे जीवों की आवाज़ बनने के लिए रेयर प्रोब को अभी सब्सक्राइब करें।